सो गाइस मेरा गला हो चुका है ख़राब, पिछली वीडियो में आपने देखा ही होगा, तो इसलिए मैं बना रही हूँ जिंजर टी। इसको काट काट के रख देंगे और उसके बाद जब ये हमारे पुराने बदले हुए दोस्तों की तरह अपना रंग बदलने लग जाए तो हम लोग इसे स्ट्रेन कर लेंगे। उसके बाद हम लोग इसे निचोड़ेंगे, ऐसा नींबू निचोड़ेंगे जैसे हम लोग अपने रिश्तेदारों को कूट कूट के निचोड़ना चाहते हैं। उसके बाद हम लोग ये सोच के इस पर नमक छिड़केंगे जैसे हमारे रिश्तेदार हमारे रिजल्ट आने पे हमारे जल्दी पे नमक छिड़क देते हैं। और हम लोग इसमें ऐसा शेक खोलेंगे जैसे हमारे मम्मी पापा के दिमाग में घुल देता है ये लोग, और फिर इंजॉय कर